Hey guys, welcome back to my page. It's me, खोपड़ी on the go, नेचर का दीवाना और मच्छरों का फेवरेट खाना। एक सफ़र की शुरुआत तब होती है when you realize we haven't seen 0.001% of this earth yet. ये सवाल हर किसी को आया होगा when we were kids, when we were watching Into the Wild with Bear Grylls and the wildlife of this nature. तुम्हारा पता नहीं कि तुम ऐसा सोचते थे कि नहीं, बट आई ऑलवेज यूज टू थिंक अबाउट दिस ब्यूटिफुल क्रिएशन ऑफ द नेचर। सभी का सपना होगा वर्ल्ड घूमने का, पर किसी के पास पैसा है पर वक्त नहीं है, किसी के पास वक्त है पर पैसा नहीं है। बट इन माई केस आई हैव लॉट्स ऑफ टाइम बट आई डोंट हैव ट्रैवल एक्सपेंसेस, सो आई हैव डिसाइडेड टू स्टार्ट माई जर्नी विद ज़ीरो बजट। दिस इज़ वेयर माई जर्नी बिगिंस। क्या तुमने भी अपने बचपन में पूरी दुनिया घूमने का सपना देखा था या नहीं? डू लेट मी नो इन द कमेंट्स। डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड फॉलो।